बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लास्ट टाइम बिफोर द सेशन वाज डिस्टर्ब, आई वाज डिस्कसिंग the proof of this inequality. Without recording, I'd also discuss the proof of this problem that sine alpha minus sine beta upon cos beta minus cos alpha is cot theta, where alpha and beta and theta are all between 0 and pi by 2. Now this gave me an indication that somehow there is the use of Cauchy-Mingelli theorem, because that says that prime at interior point of the interval divided by g prime at the same point is fb minus fa divided by g minus ga. So I select in place of f the function sine and in place of g the function cos. So this inequality becomes derivative of sine, which is cos at an interior point theta, divided by derivative of g, which is minus sine at theta. Then fb is sine of beta, f at beta, and I indicated that this here is one of them is beta. This has to be beta, this one. So sine beta minus sine alpha upon cos beta minus cos alpha. So this is only a dot, not any sign, cos beta minus cos alpha. But this becomes minus of cot theta. So if I write only cot theta, the sign in the numerator will change. So it will become sine alpha minus sine beta. And the inequality is proof when theta lies between alpha and beta. Now then, this was an interesting and as well as important result, which is given in a solved example, which is an extension of the linear approximation. No, this is not that one. If a function is twice differentiable such that the function values at the end point of the interval, 0 and in between somewhere in the interior point of the interval AB, the derivative has a positive sign, then there exists at least one point in the interval where the second derivative is negative. This is the proof that set twice differentiable function, agar ek interval per endpoint per ski value same hai, or first function values are positive, then at least one point in interior point is second derivative negative. Since the function is twice differentiable, it is continuous and differentiable, so the mean value theorem is available between point A and C, the interior point. So mean value theorem can be written as this: fb minus fa divided by b minus a is equal to f prime c. So interior point jo hai wo ek humne liya a aur c ke darmiyan, c is the interior point, uska bhi interior point. क्योंकि FA is given to be zero. सर आप रिपीट कर देंगे, आपकी आवाज बीच में चली गई थी. सॉरी आप प्लीज रिपीट कर देंगे, आपकी आवाज बीच में चली गई थी. आवाज सर आप लोगों की कम आ रही है. सर आपकी आवाज अभी भी ब्रेक कर रही है. ब्रेक कर रही है, लेकिन अब तुम लोगों की मैंने अपनी आवाज बढ़ाई है तो तुम लोगों की आवाज तो आ गई. Can you hear me clearly now? Yes, sir. Internet connection का I think issue है, क्योंकि आवाज़ बीच में टूट जाती है. जी सर, आपके internet connection का है थोड़ा. अच्छा, अल्लाह रहम करे.
तो इंटरवल ए बी में एक इंटीरियर पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू पॉजिटिव है और एंड पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू जीरो है. तो एफ ए एंड पॉइंट है तो फंक्शन की वैल्यू जीरो, दैट गिव्स मी एफ सी अपॉन सी माइनस ए इज इक्वल टू डेरिवेटिव एंड इंटीरियर पॉइंट. इंटीरियर पॉइंट ऑफ व्हाट? द इंटरवल ए टू सी, चूंकि एफ ए जीरो है. इसी तरह मैं सी से बी तक, सी इंटीरियर पॉइंट सी से बी तक, फिर मैं मीन वैल्यू थ्योरम लगाऊं तो एफ बी माइनस एफ सी डिवाइडेड बाई बी माइनस सी इज इक्वल टू डेरिवेटिव एट इंटीरियर पॉइंट ऑफ सी टू बी. दिस इज अनदर इंटीरियर पॉइंट विच इज इन सी टू बी. अगेन सिंस एफ बी इज जीरो, इट लीव्स ओनली माइनस एफ सी अपॉन बी माइनस सी इज इक्वल टू डेरिवेटिव एट इंटीरियर पॉइंट बिटवीन सी एंड बी. Now, Lagrange Minimal Theorem, चूंकि function differentiable है और बल्कि twice differentiable है, that means Minimal Theorem is not only valid for the function, but the Mean Value Theorem is also valid for the derivative of the function. Here we have written Mean Value Theorem for the derivative of function. Derivative as a function, so like fa, fb minus fa divided by b minus a is equal to derivative of the function. चूंकि अब मैं एफ प्राइम और जी प्राइम को इस्तेमाल कर रहा हूँ, डेरिवेटिव ऑफ एफ एट इंटीरियर पॉइंट ई टू विच इज इन दिस पार्ट ऑफ इंटरवल माइनस एफ प्राइम एट ईटा वन विच इज इन दिस पार्ट ऑफ द इंटरवल डिवाइडेड बाई ईटा टू माइनस ईटा वन एंड देर विल बी एन इंटीरियर पॉइंट ऑफ द इंटरवल ईटा वन टू ईटा टू वेयर दिस अकॉर्डिंग टू लैग्रांज मिनिमल थ्योरम विल बी इक्वल टू डेरिवेटिव ऑफ द डेरिवेटिव at the interior point of this interval. Now, these derivatives replace from here. F prime at eta 1, F prime at eta 2, ye value or ye value. Agar hum is pure expression mein rakh dein 1 upon eta 2 minus eta 1 alag karke, iski value ye aur iski value ye. Aur phir algebra karein, algebra karne ke baad jo kuch hamare paas bachega, FC given to be positive, eta 2 on right and eta 1 on left. So this number is positive. B minus A, B is on the right, A is on the left, is positive. C minus A, C is on the right, A on the left, positive. B minus C, B is on the right and C on the left, it is also positive. Every number is positive here and we have a negative sign outside. So that means the second derivative at some interior point is definitely negative. This is the theorem that I was talking about, the extension of linear approximation. It is the second degree of approximation. Now we consider a function. Sir, आप थोड़ा सा zoom कर दें, सही तरह नजर नहीं आ रहा. अच्छा बेटा. Is it sufficient or ज़्यादा करूँ? Okay, I hope. ठीक है. Okay, we have a function such that derivative is continuous on this and derivative is derivable on this, then there must exist an interior point of the interval such that value of the function at right end point is equal to value of the function at left end point plus these two terms. Linear approximation mein sirf yahan tak tha aur f prime at c tha. Second degree approximation mein एफ ए के साथ बी ए बी माइनस ए इंटू एफ प्राइम ए प्लस हाफ ऑफ बी माइनस ए स्क्वायर एफ डबल प्राइम एंड इंटीरियर पॉइंट ऑफ द इंटरवल. नाउ इफ आई रीस्टेट दिस, एक फंक्शन है मेरे पास सच दैट सेकेंड डेरिवेटिव इज कंटिन्यूस ऑन द क्लोज इंटरवल एंड सेकेंड डेरिवेटिव इज डिराइवेबल ऑन द ओपन इंटरवल, then this second degree approximation will extend to third degree approximation with what additional term? fa f prime a, yahan bhi f double prime a aayega, ye term as is hogi. Agli term hogi 1 upon 6 into b minus a raised to power 3 into third derivative at c. likh ke dikhaun ye 1 upon 6 kaise pata?
हाँ मुझे पता था ये सवाल आएगा। सो व्हाट आई एम इंडिकेटिंग इज के अगर मैं थर्ड डिग्री अप्रोक्सीमेशन में जाऊं तो एक तो ये जो है ये एफ डबल प्राइम एट ए हो जाएगा, और उसके अलावा इसमें आएगा वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल बी माइनस ए रेज टू पावर थ्री एंड एफ ट्रिपल प्राइम एट इंटीरियर पॉइंट व्हेन द सेकंड डेरिवेटिव इज कंटिन्यूअस एंड डिराइवेबल। तो ये एक्सटेंशन हो जाएगी। Appropriately stated, I will give you this an exercise to prove. अब ये कि ये क्यों हो जाएगा वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल? In fact, we are going to generalize Lagrange mean value theorem. This is extension of Lagrange mean value theorem to situation when the derivative is continuous and derivable, and this will be the extension to the Lagrange mean value theorem in case the second derivative is continuous and derivable over the interval. This is the these are the building blocks of you can say Taylor's theorem, or you can say generalized mean value theorem, and of course Maclaurin's theorem. For the time being, let us forget about this and look at the proof. फिर तो मतलब ये generally हर जगह पे apply हो रहे होंगे? If whenever function is derivable up to certain order and that derivative, mth derivative is continuous and derivable, तो हम m plus फिर degree तक के expression लिख सकते हैं, जिसमें ये जो टर्म्स आ रही हैं सारी के सारी b माइनस a की पावर्स होंगी डिवाइडेड बाय जो पावर होगी उसका फैक्टोरियल आएगा, और लास्ट टर्म जो आएगी उसके अंदर डेरिवेटिव जो है वो जो अगर mth डेरिवेटिव कंटीन्यूअस और डिफरेंशिएबल है तो लास्ट टर्म में m प्लस वन डेरिवेटिव और इंटीरियर पॉइंट आएगा। सो द प्रूफ इज of the same type as we have considered previously, कि हम एक auxiliary function बनाते हैं, लेकिन हमारे पास एक ही function है, उसी function की ऐसी शक्ल बनाते हैं जिससे हमारा purpose सर्व हो जाए, और such kind of functions can always be considered constructed fb minus fx minus b minus x f prime x minus b minus x raised to power 2a, where a is a constant that will provide us the link between conditions of Rolle's theorem phi a is equal to phi b and phi prime c is equal to zero, that will lead to this proof. So where a is selected such that phi jo hai wo Rolle's theorem ki condition satisfy karte hai, so that kisi interior point pe is auxiliary or temporary function ka derivative zero ho. Let us work with this in, equation phi a is equal to phi b. तो phi में पहले a रखा, phi में फिर b रखा, जब यहाँ b रखोगे x की जगह तो fb minus fb cancel हो जाएगा, b minus b से zero हो जाएगा, b minus b से zero हो जाएगा, तो right side जो है वो in fact completely zero होगी. That means the left hand side जिसमें हमने phi के अंदर x की जगह a रखा था, that will be equal to zero. So from this, I take. Sir, रुक जाए, वापसी समझाएं क्या हुआ है? मैं confused हो गई. मेरा वापसी. फिर सर शुरू से समझाएंगे phi का आपने क्या करके क्या रखा है. सर आप इस तरह की चीजें white board पे कराया करें. Yes sir, यार बहुत जल्दी घूम जाते हैं, इसमें समझ में नहीं आता. Okay. मुझे क्या प्रूव करना है? मुझे प्रूव करना है कि एफ बी इज इक्वल टू एफ ए प्लस बी माइनस ए एफ प्राइम एट ए प्लस वन अपॉन टू बी माइनस ए स्क्वायर्ड एफ डबल प्राइम एट सी, वेयर सी इज एन इंटीरियर पॉइंट ऑफ. फिर जरा मुझे बताओ कि मैंने ऑक्सिलरी फंक्शन कैसे बनाया. मैंने ऑक्सिलरी फंक्शन बनाया एफ बी
माइनस एफ एक्स और क्या था भाई, लेट मी ओपन द बुक फ्रॉम वेयर आई कैन कॉपी द रिजल्ट, या जो स्क्रीन स्विचिंग है, सो एफ बी माइनस एफ एक्स माइनस बी माइनस एक्स इंटू एफ प्राइम एट एक्स माइनस बी माइनस एक्स रेज टू पावर टू, into E. So the claim is that A is selected that A is such that phi of B is equal to phi of A. So this is by definition of the auxiliary function. So let us write down phi of A using this equation. Okay, so that gives me fb minus fa minus b minus a f prime at a minus b minus a squared a. Let us substitute b into a 1, which will be f of b minus f of b, kyunki ab main x ki jagah b rakh raha hu, minus b minus b f prime at b minus b minus a square b माइनस एक्स है तो ये b माइनस बी होगा. मैं ये कह रहा था कि सर इस पर गौर कीजिए, एफ बी माइनस एफ बी कट गया, b माइनस बी कट गया, b माइनस बी कट गया, तो ये जीरो आ गया. चूंकि phi जो है वो रोज थ्योरम सेटिस्फाई कर रहा है, तो एक तो ये हमने इस्तेमाल करना है और एक एक phi प्राइम c जीरो इस्तेमाल करना है. अच्छा जी, ये हमने लिख लिया वैल्यू ऑफ दिस फंक्शन एट x इक्वल टू a, वैल्यू ऑफ दिस फंक्शन एट x इक्वल टू b वो जीरो आ गई इत्तेफाक से. ये दोनों को जब इक्वेट करूंगा मैं, बिकॉज phi b इज इक्वल टू phi a, क्या बचेगा, दिस इज इक्वल टू जीरो, सो दैट मींस एफ बी माइनस एफ ए माइनस बी माइनस ए एफ प्राइम एट ए प्लस बी माइनस ए स्क्वायर ए इज कैपिटल ए इज इक्वल टू जीरो, जिससे मैं एफ बी को एक तरफ ले जाऊं तो ये हो जाएगा एफ माइनस होगा ना, हाँ ये माइनस था प्लस, ये माइनस था प्लस हो जाएगा दूसरी तरफ हो जाएगा. सो आई फॉरगेट अबाउट दिस. Okay, this whole thing is equal to zero means fb is equal to this. Okay, so this is my second result, so forget about this part. Now take the derivative of this. After taking derivative of this auxiliary function, temporary function, we will replace x by the interior point c. So what's the derivative of this? Phi prime x is equal to fb constant है, derivative zero हो जाएगा, minus f prime at x, ये u into vf, ये भी x का function है, ये भी x का function है, तो b minus x derivative minus one से plus f prime x आ गया, minus b minus x as it is और f prime का derivative f double prime आ गया. This is a is constant, so iska derivative. If iska derivative lunga, the 2 times b minus x raised to power 1 into derivative of b minus x, which is minus 1,
सो ये डेरिवेटिव आ गया। अब इस डेरिवेटिव के अंदर मैंने क्या रखना है, इंटीरियर पॉइंट। अकॉर्डिंग टू रोज थ्योरम देयर इज एन इंटीरियर पॉइंट वेयर द डेरिवेटिव ऑफ दिस टेंपरेरी फंक्शन इज गोइंग टू बी जीरो। अच्छा उससे पहले देखो एफ प्राइम तो कट गया और बाकी जो कुछ है वो क्या है, लेट अस सी। एफ फाइव प्राइम सी में ये बचा तो एक्स की जगह सी रखना है। सर ये फाइव प्राइम एक्स वाली, सर ये फाइव प्राइम एक्स वाली जो लाइन है ये प्लीज रिपीट करें, ये वाली मुझे समझ नहीं आई बेटा। जी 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 सर, ये मैंने इसके लिंक बताया कि मैं इसका डेरिवेटिव ले रहा हूँ। व्हाट्स द डेरिवेटिव ऑफ एफ बी, व्हाट्स द डेरिवेटिव ऑफ दिस फंक्शन है एक्स का, उसका डेरिवेटिव एफ प्राइम होगा। व्हाट्स द डेरिवेटिव ऑफ दिस, ट्रीटेड एज यू इनटू वी। यस सर, तो यू का डेरिवेटिव माइनस वन, माइनस माइनस प्लस, एफ प्राइम एज इट इज, देन माइनस बी माइनस एक्स एज इट इज, एंड एफ प्राइम का डेरिवेटिव एफ डबल प्राइम। ये कांस्टेंट है, इसका डेरिवेटिव माइनस ऑफ टू टाइम प्लस नहीं जी, माइनस वन से मल्टीप्लाई किया होगा, साइन प्लस नहीं होना चाहिए। तो ये प्लस बी माइनस एक्स होना चाहिए ना, इसकी बात कर रही हो? जी सर, क्योंकि प्रोडक्ट टू लगेगा तो। हाँ जी सर, तो बेटा बाहर माइनस वन है, प्रोडक्ट रूल इस पे लगेगा। अच्छा वो मल्टीप्लाई हो जाएगा। जी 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 सर, सही है। इसका डेरिवेटिव ए कांस्टेंट है तो टू टाइम्स बी माइनस एक्स, और बी माइनस एक्स का डेरिवेटिव माइनस वन तो पॉजिटिव हो जाएगा। अब यहां से एफ प्राइम बचा था, यहां से पॉजिटिव एफ प्राइम बचा, यहां से नेगेटिव एफ प्राइम बचा। एफ प्राइम पहले ही कैंसिल हो गया डेरिवेटिव ऑफ फाइव के अंदर। अब डेरिवेटिव ऑफ फाइव में एक्स की जगह सी रखा, पहली सर्वाइविंग टर्म ये है, सो बी माइनस सी एफ डबल प्राइम एट सी प्लस टू टाइम्स बी माइनस सी। A is equal to zero. अच्छा जनाब, that leads to the value of A. एक चीज देखो, इन दे B minus C common है ना? So अगर मैं by B minus C common ले लूं तो क्या बचेगा? ये बचेगा इज इक्वल टू जीरो है, तो इसका किस्सा खत्म। बी और सी बराबर नहीं हो सकते, बी राइट एंड पॉइंट है और सी इंटीरियर पॉइंट है, सो दैट गोज आउट ऑफ द इक्वेशन एंड ए इज इक्वल टू जस्ट वन बाई टू एफ डबल प्राइम एट सी। नाउ रिप्लेसिंग द वैल्यू ऑफ ए फ्रॉम थ्री टू इक्वेशन रिजल्ट नंबर टू, एंड we say that 2 and 3 together imply that f of b is equal to f of a plus b minus a f prime at a plus b minus a squared into a. So that is f double prime at c divided by 2, and that result is proved. What I am suggesting that this was under what condition? F prime is continuous on closed interval, derivable
on opponent. Then there exists a zero point of the interval where this result hold. If I modify this, to what conditions? F double prime is continuous. And derivable on open interval. Then what result I should have? In this condition, my result should be of what type? FB is equal to FA plus B minus A derivative of F at A plus B minus A squared upon 2 F double prime at A and next and the last term B minus A raised to power 3 upon 3 factorial and F triple prime at the interior point. Now we can write down this inductively, but the way we have proved this, the original results, ये जिस तरह हमने प्रूव किया है उस तरह हम ये भी प्रूव कर सकते हैं. फंक्शन क्या बनाएंगे इस पर जरा गौर या लीजिएगा. जो फंक्शन हमने यहाँ बनाया वो एफ बी माइनस एफ एक्स है, इसके बाद हमने माइनस बी माइनस एक्स एफ प्राइम एक्स लिखा था, इसके बाद हम करेंगे माइनस वन बाई टू बी माइनस एक्स, नहीं वन बाई टू की जरूरत नहीं होगी, माइनस बी माइनस एक्स होल स्क्वायर एफ डबल प्राइम एक्स और देन माइनस बी माइनस एक्स होल इज टू पावर थ्री इंटू ए. तो बीच में से एक डबल सेकेंड डेरिवेटिव टर्म और आ जाएगी इस तरह की, जिसमें बी माइनस एक्स होल स्क्वायर होगा सेकेंड डेरिवेटिव होगा और यहाँ पे बी माइनस एक्स इज टू पावर थ्री आ जाएगा. तो इन कंडीशन रिपीट करें क्या बनेगा पूरा फंक्शन ऑक्सिलरी फंक्शन थर्ड डिग्री में. वो लिखा हुआ नहीं है तो मैं लिख लूं एकदम रिपीट कर दें. इफ एफ डबल प्राइम इज कंटीन्यूअस ऑन क्लोज इंटरवल डिराइवेबल ऑन this, then there exists C in the interior of the interval such that F of B equals FA plus B minus A F prime at A plus B minus A divided by 2 F double prime at A plus B minus A square B minus A raised to power 3 upon 3 factorial F triple prime at C. इसके लिए मैं ऑक्सिलरी या टेम्पररी फंक्शन क्या सजेस्ट कर रहा हूँ. फाइव एक्स इज इक्वल टू फाइव एफ बी माइनस एफ एक्स माइनस बी माइनस एक्स एफ प्राइम एक्स माइनस बी माइनस एक्स होल स्क्वायर एफ डबल प्राइम एक्स minus b minus x whole raised to power 3 into a upon 3 upon
सर हम अपॉन थ्री तो नहीं करेंगे लेकिन अपॉन टू नहीं करेंगे बी माइनस एक्स होल स्क्वायर वो भी नहीं करेंगे नहीं ओके जस्ट अ क्विक लुक एफ ए फाइ ए एफ बी माइनस एफ ए माइनस बी माइनस ए एफ प्राइम एट ए माइनस बी माइनस ए एफ डबल प्राइम एट ए minus b minus a cube a whereas 5b अब जरा derivative को ध्यान से देख लेना 0 minus f prime plus f prime यहां से आ रहा है derivative नहीं value आ रही है sorry अभी तो मैं value work out कर रहा हूं fb minus f b minus b f prime b b minus b square f double prime b minus b minus b cube a so this will be zero this is gone so इसमें ए रखा फाइव बी तो हमेशा जीरो होगा ना इस कंस्ट्रक्शन में यस और तीसरी चीज क्या आनी है यहां से डेरिवेटिव अब फाइव का डेरिवेटिव लिखो ये मेरे एजेंडे में नहीं था मैंने ऐसे ही कराना शुरू कर दिया हाँ भाई एफ बी का डेरिवेटिव जीरो माइनस एफ प्राइम एक्स इसका डेरिवेटिव यूनिटी भी से लेंगे तो एक टर्म आएगी पॉजिटिव एफ प्राइम एक्स और एक टर्म आएगी नेगेटिव बी माइनस एक्स रीज टू पावर एफ डबल प्राइम एक्स इसका डेरिवेटिव फिर यू इंटू वी से लेंगे तो प्लस टू टाइम्स बी माइनस एक्स एफ डबल प्राइम एक्स और माइनस बी माइनस एक्स होल स्क्वायर F triple prime x minus plus 3 times b minus x whole square a. अच्छा अब देखें कि यहां पे मुझे divided by 2 लेना पड़ेगा auxiliary function में divided by 2 लेना पड़ेगा क्यों कि जब इस टर्म का डेरिवेटिव लिखूं तो यहां पे ये टू ना आए एफ प्राइम एक्स कैंसिल बी माइनस एक्स एफ डबल प्राइम एक्स कैंसिल इसको कैंसिल कराने के लिए हमें यहां नीचे टी टू लगाना पड़ा एंड दिस इज द रेस्ट ऑफ इट व्हिच हैज समथिंग कॉमन अपने आप से तू कैसे लगा दिया मुझे ये बात नहीं समझ इससे मेरा रिजल्ट कंस्ट्रक्ट होगा मैं हमेशा ऑक्सिलरी फंक्शन उस शक्ल में बनाऊंगा फिर तो मतलब ऑक्सिलरी फंक्शन हमारे हाथ में होता है हम किस तरह बनाएं नहीं हमारी जरूरत के हिसाब से होता है जो हमारी जरूरत जो हमारी जरूरत है जो हमें लाना है उसके हिसाब से होता है मोटिवेटेड बाय दिस फ्रॉम जो मुझे बनाना है ना वट एवर आई हैव टू कंस्ट्रक्ट मुझे उसके हिसाब से टर्म्स बनानी पड़ेगी नाउ दिस हैज टू बी जीरो सो फाइव प्राइम सी ये तो सब साफ हो चुका इसमें से मैंने माइनस बी माइनस सी होल स्क्वायर मेरा एक सवाल है बोलो बेटा जी सर वो जो डिवाइडेड बाय टू आपने डाला वो तो दो टर्म्स पे फिर आएगा ना फाइव प्राइम एक्स की एक पर थोड़ी आएगा देखो यू इनटू वी कर रहे हो ना हाँ तो सर दोनों पर सर वो है ना प्लस बी माइनस एक्स ये एक तो टू टू कैंसिल करने वाली टर्म पर आ जाएगा जो आपने लगाया और जो कैंसिल कर दी लेकिन उसके बाद ही जो माइनस बी माइनस एक्स होल स्क्वायर है उस पर भी डिवाइडेड बाय टू आना चाहिए ना सेकंड लास्ट टर्म है हमारी
नहीं सर, इसमें नहीं, मैं सर 5 प्राइम x की बात कर रही हूं। देखिए ये ओरिजिनल फंक्शन हुआ जो सर 5 प्राइम x वाली लाइन है ना हमारी। हां बेटा, यहां पे इस जगह की बात कर रही हो जी, यहां पे जो ये जहां सर आपका कर्सर है, ये डिवाइडेड बाय 2 होना चाहिए ना सर। ये हां करेक्टली पॉइंटेड आउट, बिल्कुल करेक्टली पॉइंटेड आउट। So minus of f triple prime at c divided by 2 plus 3a. Correctly pointed out. Achha ji, b minus c whole square common bahar nikal diya. This is equal to 0. And that makes what? A is equal to what? 1 upon 3 into 2. F triple prime at C. So, ban gaya one, B minus A, whole raised to power 3 upon 3 factorial. So, hamare paas in dono ka jo result hai, equality se, kya banega? FB is equal to FA. Complete it yourself. ये दोनों बराबर है ना, पाई ए और फाइव बी, तो फाइव बी तो जीरो है, दिस विल बी जीरो। जब ये जीरो होगा तो एफ पी इज इक्वल टू क्या आएगा, वो लिख के एट द एंड ए की वैल्यू उसके अंदर ये डाल दें तो ये रिजल्ट बन जाएगा। मेरा ख्याल है अब आप समझ गए हैं, अगर मैं एफ ट्रिपल प्राइम को कंटिन्यूस और डिफरेंशियबल दे दूं सर, बस इतना काफी है, इससे आगे नहीं करें, बहुत कंफ्यूजन बन जाएगा। अच्छा चलो इतना काफी है, ओके ठीक है, मैं इसको साफ कर दूं, तुम लोगों की रिकॉर्डिंग में आ चुका है ये। जी सर। ठीक है, ओके जी सर। स्विच बैक टू माय सो अब हमें ये डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, प्रूव हमने कर लिया। ये इस पे गौर कर लीजिएगा, twice differentiable function of f such that fa and fb is equal to 0. ye to abhi humne proof kiya, ye proof kar chuke hain. Aur agar second derivative continuous on ab hai, ye ek partial result hai, isko zara aap, ye solved example hai, jinke paas kitab hai zara dekhiye usko. Another repetitive problem of inequality, but this time inequality जो है उसको हमने किस तरह से कंसीडर किया है देख लेना, इन वैलिडिटी वाले काम तुम लोग पहले कर चुके हो, मैं इसमें टाइम नहीं लगाना चाह रहा। एक्सरसाइज दैट फॉलोज ऑल दिस डिस्कशन, इसमें कुछ सवाल ऐसे हैं, हमें वैलिडिटी ऑफ रोल्स थ्योरम चेक करनी है मुख्तलिफ फंक्शंस की। हमें मुख्तलिफ फंक्शंस के लिए लग्रांज मीन वैल्यू थ्योरम से वेरीफाई करनी है कि लग्रांज मीन वैल्यू थ्योरम वैलिड है कि नहीं है। ओके, दिस इज अ कंटीन्यूअस फंक्शन बिकॉज पॉलीनोमियल्स आर कंटीन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल एवरीवेयर, तो कोई सा भी इंटरवल लूं मुझे रोल्स थ्योरम के लिए सिर्फ एक चीज चेक करनी पड़ेगी पॉलीनोमियल्स के लिए कि ये जो गिवन पॉलीनोमियल है इसकी वैल्यू एंड पॉइंट्स ऑफ द इंटरवल पे जीरो है कि नहीं। So x is equal to minus 2, 8, minus 8. Valid hai ki nahi? Achha ji, mere paas minus 8 aur ye ban jayega plus 8. X is equal to minus 2 pe kya banega bhai? Ye minus 8 aur ye plus 8. Zero? X is equal to 2 pe. 8 minus 8, zero. So end points पे derivative function value same है, तो एक interior point ऐसा जरूर आएगा जिस पे इसका derivative zero होगा। So what's the derivative of this? Three x square minus 4. जी, derivative is 3x square minus 4. वो किस point पे zero आ रहा है? अगर मैं इसको zero रख दूँ, so that means x is equal to plus minus 2 upon 4 by 3.
फोर बाई थ्री और रूट ले लिया एक्स स्क्वायर है ना, तो अब इनमें से क्या ये दोनों नंबर इस इंटरवल में है? इसकी डेसिमल वैल्यू निकाल के देखो कि ये इस इंटरवल में है नहीं है, थ्योरम कहती है कि होने चाहिए। सो अगर ये दोनों बिलोंग्स टू द इंटीरियर ऑफ दिस इंटरवल तो रोल्स थ्योरम वैलिड भी है और सी की वैल्यू भी निकाली जा सकती है जिसपे के डेरिवेटिव सी यानी इंटीरियर पॉइंट मालूम किया जा सकता है जिसपे इसका डेरिवेटिव जीरो। वन माइनस एक्स इज टू पावर टू बाई थ्री, जीरो टू टू, इज दिस फंक्शन कंटिन्यूस ऑन दिस पार्ट दिस इंटरवल? एक्स इज इक्वल टू जीरो पे इसकी वैल्यू क्या होगी? जीरो। वन माइनस जीरो माइनस वन रेस टू पावर टू बाई थ्री, तो माइनस वन की पावर टू से प्लस वन हो जाएगा और उसका क्यूब वन, so that will be zero. इसी तरह वन माइनस टू माइनस वन रेस टू पावर टू बाई थ्री जीरो। सो एंड पॉइंट पे इस ये, बट द पॉइंट इज दैट कि इज दिस फंक्शन कंटिन्यूस एंड डिफरेंशियबल? अगर मैं इस फंक्शन का डेरिवेटिव लिखूं, व्हाट्स द डेरिवेटिव? वन का डेरिवेटिव जीरो और इसका डेरिवेटिव x माइनस वन टू बाई थ्री टाइम माइनस वन, तो माइनस वन बाई थ्री x माइनस वन इज टू पावर वन बाई थ्री विच इज नॉट डिफाइंड। सो टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई भी तो होगा। अरे कर लो ना यार, जब ये पावर नेगेटिव आ गई, ये पावर जब नेगेटिव आ गई, मुझे तो इस नेगेटिव पावर से इंटरेस्ट है। जैसी नेगेटिव आई डिनोमिनेटर चला गया, जब डिनोमिनेटर में चला गया तो x मस्ट नॉट बी वन। तो x इज इक्वल टू वन पे ये फंक्शन डिफरेंशियबल नहीं है। सो रोल्स थ्योरम जो है वो डिफरेंशियबिलिटी डिमांड करती है एंड द डिमांड इज नॉट फुलफिल्ड, सो रोल्स थ्योरम इज नॉट वैलिड। मॉड फंक्शन याद है? मॉड फंक्शन इज कंटिन्यूस एवरीवेयर फ्रॉम माइनस वन टू वन, लेकिन इज देयर अ पॉइंट ऑफ डिफरेंट नॉन डिफरेंशियबिलिटी फॉर मॉड फंक्शन? जीरो पे डिफरेंशियबल नहीं होगा, जीरो पे डिफरेंशियबल नहीं है, लिहाजा रोल्स थ्योरम की कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती, लिहाजा आपको सी मिलना मुश्किल है जिस पे के फंक्शन की डेरिवेटिव वैल्यू जीरो। सो दिस इज ऑल राइट, दिस इज नॉट गुड। एक्सप्लोर इट योरसेल्फ। मैंने कुछ एग्जांपल डिस्कस कर ली, कुछ आप वैलिडिटी ऑफ लग्रांज मीन वैल्यू थ्योरम। लग्रांज मीन वैल्यू थ्योरम भी कंटिन्यूटी और डिफरेंशियबिलिटी दोनों डिमांड करती है जबकि मॉड एक्स में नहीं है। व्हाट अबाउट लॉग एक्स ओवर दिस इंटरवल? सो लॉग ऑफ वन बाई टू, लॉग ऑफ टू, ये दो वैल्यूज हैं। अब लॉग ऑफ टू माइनस लॉग ऑफ वन बाई टू डिवाइडेड बाई टू माइनस वन बाई टू इन टू is equal to derivative of log x at x is equal to c. So you know what's the derivative of log x at x is equal to c? 1 upon c. What is log of 2? You can find it on your calculator, or you can work out log of minus plus log of 2, 3 by 2. So, ये जीरो हो जाएगा, log वन जीरो है, सो टू log टू डिवाइडेड बाई थ्री बाई टू, तो ये फोर बाई थ्री हो जाएगा इज इक्वल टू वन अपॉन सी। दैट मीन्स सी की वैल्यू क्या आ गई? सी की वैल्यू आ गई थ्री बाई फोर एल एन टू। अब जरा कैलकुलेटर से देखो कि ये जो नंबर आया सी इज इक्वल टू थ्री अपॉन फोर एल एन टू, इसका इंटीरियर पॉइंट है क्या? नहीं। जरा क्विकली मुझे कैलकुलेटर से इसकी डेसिमल वैल्यू निकाल के दिखाओ। जी सर है। क्या नंबर आया? 1.08 ब्ला ब्ला ब्ला, एंड दैट इज एन इंटीरियर व्हाटएवर, दैट पॉइंट इज एन इंटीरियर पॉइंट ऑफ दिस इंटरवल। सो इसके लिए लैग्रांज मीन वैल्यू थ्योरम फर्स्ट क्लास है, इसके लिए भी फर्स्ट क्लास होगी,
इसके लिए फर्स्ट क्लास नहीं होगी, क्यों? इसको मैंने ऐसे ही कह दिया फर्स्ट क्लास होगी इसके लिए, ये पॉलीनोमियल है, पॉलीनोमियल कंटिन्यूअस डिफरेंशिएबल हर जगह होंगे और सेकंड लाइन का स्लोप जो है किसी ना किसी पॉइंट पर जाकर टेंजेंट लाइन के स्लोप के बराबर होगा, दिस इज ऑल राइट, बट वर्कआउट वैल्यू ऑफ सी, वैल्यू ऑफ सी वर्कआउट करने का तरीका बता दिया मैंने, और तरीका क्या है, एफ प्राइम सी इक्वेशन को सॉल्व करो एफ बी माइनस एफ ए डिवाइडेड बाई पी माइनस ए, तो इस पॉलीनोमियल में ए की वैल्यू जीरो रखो, फिर इस पॉलीनोमियल में ए की वैल्यू 1 बाई टू रखो, 1 बाई टू वाली वैल्यू माइनस जीरो वाली वैल्यू डिवाइडेड बाई 1 बाई टू माइनस जीरो इज इक्वल टू, इसका डेरिवेटिव लिखो, डेरिवेटिव में सी डालो, सी की इक्वेशन मिलेगी, उसको सॉल्व करो, मल्टीपल वैल्यूज अगर आ जाए तब भी देखो कि कौन सी वैल्यू जो इस इक्वेशन से सी की आ रही है वो इसमें है और कौन सी नहीं है, हो सकता है सारी वैल्यूज जो ये देते वो इस इंटरवल में हो, मगर एक आध हो सकता है कि बाहर कम से कम एक जरूर होगी इसके अंदर। हाँ भाई, मैंने इसको स्ट्रेट अवे देख के कह दिया था इस पे ये लैग्रांज थ्योरम सेटिस्फाई नहीं हो रही, क्यों? I am claiming that Lagrange theorem on this over this interval will not be valid. Polynomials are well behaved, but as and when we get the fractional power, we have a problem. When you take the derivative of this, 1 upon 3 x power minus 2 by 3. Jaisi negative power I 1 upon 3 times x power 2 by 3, and this is not defined at x is equal to 0. X is equal to 0 is in the interval given. So on this interval, there is a point of non-differentiability. Lihaza Lagrange mean theorem is par nahi lagti. Okay. Mazi ki baat ye ke agar tum iska graph banao, can somebody visualize the graph of this? X is equal to 0, y is equal to 0. As x becomes larger and larger, 1 by 3 ki wajah se, it goes higher and higher, but slowly. As x is negative, to minus 8 ka jaise root minus 2, cube root minus 2 hota hai, लिहाजा यू कैन फाइंड नेगेटिव नंबर्स क्यूब रूट्स एंड दे विल बी स्लोली गोइंग डाउन। अच्छा जी, मुझे तो लग रहा है यह डिफरेंशियबल है और ये सूरत हाल बता रही है कि डिफरेंशियबल नहीं है एक्स इक्वल टू जीरो पे। सो मैंने जो ग्राफ बनाया है, जरा इस ग्राफ को क्रिटिकली देखिएगा कि ये सही है कि नहीं है फॉर दिस फंक्शन। What about if I consider x power 1 by 3 for certain values in this interval? Acha, graph banane ke liye maine koi excel ka tarika bataya tum logo? Nahi sir. Nahi bataya? Main abhi batata hu. So I'll be using the same value. Can you see this Excel sheet? No, नहीं, नो सर। नाउ यस सर। ओके, अब मैं कह रहा हूं कि एक्स एफ एक्स ग्राफ बनाना है मुझे, माइनस टू इज इक्वल टू एच
5, ये x वैल्यू h 5 से आ रही है, raise to power 1/3, ये हमने फॉर्मूला फिट कर दिया, x पावर 1/3 का ग्राफ बना रहे हैं, इज इक्वल टू एच 5 प्लस 0.5 0.2. एक मिनट मुझे फोन रिसीव करना है. सलाम अलैकुम. सलाम अलैकुम. अल्लाह वालेकुम सलाम. कैसे हो? हाँ यार, अब मैं सब दे चुका हूँ, अब मैं सब दे चुका हूँ भाई. उसको दे दी थी अब्दुल मालिक को. हाँ बिल्कुल दे दी है. हाँ अभी मैं क्लास ले रहा हूँ, मैं क्लास से पहले उसकी बात करता हूँ. हाँ जी, लेट अस सी हाउ वी डेवलप द ग्राफ. जाहिर है कि मुझे बहुत सारी वैल्यूज कैलकुलेट करनी पड़ेंगी. मैं अलबत्त -2 से 2 के दरमियान ग्राफ डेवलप करूंगा. सो आई हैव गॉट द वैल्यूज एट एन इंटरवल ऑफ 0.2 फ्रॉम -2 to 2. इंसर्ट स्कैटर continuous graph. Oh, मैंने वहां पर ग्राफ उल्टा बना दिया था. I visualize the graph a little bit. Let me consider annotation here. मैंने क्या गलती की थी, मैंने ग्राफ यूं करके बना दिया था, जबकि एक्चुअली ग्राफ ये भी precise graph नहीं, interval of 0.2 पर है. अगर interval छोटा करो तो और ज्यादा. This graph is like this. So at x is equal to 0, you have an inflection point जहां पे second derivative 0 होता है आमतौर पे. लेकिन हम यहाँ देख रहे हैं कि जो derivative है vertical है, crossing the graph but vertical. So f prime is approaching infinity as x approaches 0 from left side or from right side. That is the reason ke f ye jo graph tha main jiski bare mein baat karta tha kidhar ye wala, this is भी एनोटेशन शुरू नहीं हुई. सो दिस इज नॉट गुड फॉर लग्रांज मीन थ्योरम वैलिडिटी. ये पॉलीनोमियल है, इसके लिए फर्स्ट क्लास. जीरो पे इसलिए नहीं है सर, जो फोर वाला था सर वो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन आ रहा है जीरो पे, इसलिए बेसिकली पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन भी आ रहा है और एक और प्रॉब्लम भी हो रही है ना. देखो जो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है, अगर वो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन इस तरह से हो, कैन यू सी द एक्सेल शीट? यस. सो एक एक पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन इसमें जो है ना, ये इस तरह से आ रहा है जिस पे टेंजेंट इज क्रॉसिंग. यार ये बटन बार बार दब जाता है. ये वाला इन्फ्लेक्शन पॉइंट जो है, इसमें इस पॉइंट पे डेरिवेटिव यानी टेंजेंट क्रॉस कर रहा है और वर्टिकल है. एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट ऐसा भी होगा ना, जो मैंने बना दिया था कि यहाँ जो पॉइंट है इन्फ्लेक्शन, ये हॉरिजॉन्टल है, यहाँ जीरो है डेरिवेटिव, स्टेशनरी पॉइंट है यहाँ पे, तो इसमें तो कोई मसला नहीं होगा. लेकिन इसमें मसला आ रहा है. सो इसमें जो मसला आ रहा है, उसकी वजह से हमें
whenever fractional powers are involved, we will have doubt and we will check, verify whether the function is given, the function is differentiable over the given interval or not. Polynomial, all right. So this is not good, this was good, this is good, this is not good, this is good. So with that, I terminate discussion on mean value theorem. There are a few problems in the exercise to follow. ये मैंने एक्सरसाइज के क्वेश्चन दे दिए हैं, पूरी एक्सरसाइज मैंने कॉपी कर दी है. इनफैक्ट इसमें से कुछ सवाल ऐसे हैं जो आप सॉल्व कर पाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे. कुछ सैम्पल सॉल्यूशंस मैंने इस एक्सरसाइज की पिक्स के बाद यहाँ सॉल्व किए हैं, लाइक क्वेश्चन नंबर 3. क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा था, यहाँ क्यों देख रहा हूँ मैं यार, किताब खोल के देखू ना. क्वेश्चन नंबर 3 ऑन कह रहे डिड्यूस लैग्रांज थ्योरम by considering the derivable function this. Yani humse kaha ja raha hai ki is function ko istemal kare Lagrange theorem develop karne ke liye. Lagrange theorem mein humne jo pehle temporary function istemal kiya tha wo fx plus ax tha. Ab wo keh raha hai ye function istemal, इसकी वैल्यू एट ए, इसकी वैल्यू एट बी. अब ये वाली स्कीम आ गई जिसमें फाइव ए या फाइव बी जीरो आएगा और उसके बाद उससे ए की वैल्यू निकलेगी. गिवन फंक्शन का डेरिवेटिव लोगे तो एग्जांपल जब तुम इसका डेरिवेटिव लोगे सो फाइव प्राइम एक्स is equal to f prime x minus 0 minus 8 times x minus 1 ka derivative. So only this part is where x is equal to c rakha. Ye wahi jo maine aapko extension of linear approximation to second degree and third degree approximation, ye wo wali technique hai jo usne yahan pe is question mein repeat ki. Kehta hai Lagrange theorem ko usi technique se develop karo. Then in the fourth question, it asks you to prove that there are two real roots of this equation. Between two real roots of this equation, there is one real root of e power x cos x. So the question says, okay, between roots of e power x sine x minus 1 is equal to 0, there exists a root of e power x cos x minus 1 is equal to 0. Minus ni plus 1. This is the question. कि हमने ये साबित करना है. अच्छा साहब, ये साबित करने के लिए मैं a और b को रूट अज्यूम कर लेता हूं.
इसमें x इक्वल टू a रखूंगा तो इक्वेशन सेटिस्फाई होगी, b रखूंगा तो इक्वेशन सेटिस्फाई होगी, यानी इसमें x इक्वल टू a रखूंगा तब भी जीरो आएगा, इसमें x इक्वल टू b रखूंगा तब भी जीरो आएगा। इसका मतलब है x की जगह a रखें या b रखें, रिजल्ट सेम है। जब रिजल्ट सेम है तो इसमें माइनस वन कैंसिल हुआ और मेरे पास एक रिजल्ट आ गया कि e पावर a माइनस b टू साइन a अपॉन साइन b इज इक्वल टू वन। अच्छा जनाब, वंस आई हैव डन दिस, लेट अस कंसीडर द डेरिवेटिव ऑफ दिस। व्हेन आई कंसीडर द डेरिवेटिव ऑफ दिस, सिर्फ इस पे u इनटू v लगेगा, e पावर x एज इट इज साइन x प्लस e पावर x डेरिवेटिव, सॉरी e पावर x डेरिवेटिव साइन एज इट इज, e पावर x एज इट इज साइन का डेरिवेटिव cos, एंड दैट गिव्स मी दिस थिंग। ओके जी, अगर मैं डेरिवेटिव इस फॉर्म में निकालने के बजाय इसको इस फॉर्म में ले जाऊं, क्या किया है मैंने पता नहीं क्या किया है। ऑलरेडी स्टार्ट आफ्टर द ब्रेक, 5:30 प्लस हो गए हैं, सो आई स्टॉप डिस्कशन हियर एंड we will meet at about 6:15 again.